कैसे आप सब? आप सबका फिर से एक नए ब्लॉग में। देखिए भाई लोग, आज कौन सा गाड़ी खोल दिए, एकदम बहुत पुराना गाड़ी है, देख सकते हैं। एक्सेल 100 पुराना मॉडल, बिना सेल्फ वाला, खोल के पूरा एकदम तवा तो अपना खोल कर दिए। हाँ? पूरा सोकर खोल के रखा हुआ है, ये सारा काम होगा सोकर का। मिल गया कपड़ा। ये लगो पहली बार सोकर खुल लो कि मैं पहला बार ये गाड़ी का लगता है पहली बार काम हो रहा सर्विसिंग का। ये सोकर इसका खोला तो तेल पूरा एकदम काला से भी काला निकला, और स्प्रिंग पूरा जंग लगा हुआ है। देखिए गाड़ी का क्या हालत। गाड़ी सर्विसिंग नहीं कराने का नतीजा पूरा गाड़ी टूट जाएगा, खर्चा बढ़ जाएगा। यहाँ बोतल क्या लगा था लोग? हाँ? करता है इसीलिए बोतल लगवाया। ओ भाई, कस्टमर ने तो इसमें बोतल लगा दिया है। खून ज़्यादा पी जाता है इसीलिए। गाड़ी लगता है खून ज़्यादा पी रहा है, इसलिए बोतल लगा दिया है एक्स्ट्रा खून के लिए। इसमें क्या काम है? सर्विसिंग। और भाई लोग, वीडियो में जो नए हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरह आप लोग को दिखाते रहेंगे कि शोरूम में कैसा काम होता है गाड़ी सर्विसिंग का। बने रहिए हमारे चैनल के साथ और देखते रहिए सूरज। वायरिंग तो बोला 1 सप्ताह लगेगा। मैं वो दिन बोला था 1 सप्ताह, तो और 8 दिन कहाँ हुआ? हाँ। एक भाई का गाड़ी एक्सीडेंट हुआ, उसी का सामान